Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट राज्य में बात्या जारी है अलर्ट तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन कौन रही पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज फेब्रुआरी मास आरंभ टाइम टाइम खरा दिन भली सीझिलानी पूरा राज्य केवल ओडिशा नुहे अनेक राज्य में प्रचंड खरा अनुभूत है तेज यार भितर पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करें फेब्रुआरी मास दिल्ली समेत अनेक राज्य में सुखिला किंतु उत्तर पूर्वर अनेक राज्य में पाणीपाग विभाग घूर्णिझड़ अर्थात घूर्णि बात्यार सतर्कता सूचना जारी करेছে आसाम और बांग्लादेश उपर घूर्णिझड़ सृष्टि होता देखा जहाँफल यह राज्यगुड़िक बिजुली और घड़घड़ी सहित झड़ वर्षार संभावना रही उत्तर पूर्व राज्यगुड़िक झड़र प्रभाव देखा मिलूँ मेघालय आसाम और अरुणाचल प्रदेश में घड़घड़ी और बिजुली सहित प्रबल वर्षा बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करेছে तेज आज और आसंता काली प्रबल पवन बहबार संभावना रही सेपरी परदिन 11 तारिख मध्य यह अंचल गुड़िक हाल्का मध्यम धरण वर्षा होपे किसी स्थान में प्रबल वर्षा होपे हिमाचल प्रदेश अनेक अंचल झड़ और वज्रपात येलो वार्निंग जारी कर शिमला कुल्लू लाहौर भली अनेक पर्यटन स्थल में मध्य प्रबल तुषारपात होती व्यतीत पाणीपाग विभाग गुरुवार किसी स्थान में घन कुहुड़ी होवार सतर्कता सूचना जारी कर राजधानी दिल्ली में पाग सुखला रही गत 24 घंटा मध्य दिल्ली संलग्न अनेक अंचल वर्षा होছে उत्तर प्रदेश अनेक जिले में वर्षा जो ठंडा और कुहुड़ी वृद्धि पाई आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा होवार संभावना रही बिहार में अनेक जिले में वर्षा जो ठंडा वृद्धि पाई राज्यर अनेक अंचल घन कुहुड़ी सतर्कता जारी कर आईएमडी।